देखिए एक बार, बारिश के पानी को चांदी के बर्तन में लेकर खुले आसमान के नीचे 3 दिन तक रखें। क्या बारिश का जो पानी है उसे मेरे दोस्तों चांदी के बर्तन में ले लो और खुले आसमान तक 3 दिन उसके खुले आसमान के नीचे उसे रख दो। अगर पूछ ले और फिर बाद में उस पानी को अपने बाल धो, क्या फिर बाद में उस पानी से अपने बाल धोना, ये दोस्तों बड़ा क्या होगा, ये बहुत ही घरेलू नुस्खा है जो तुम्हें बता रहा हूं आज। इससे क्या होगा, इससे मेरे दोस्तों इससे क्या होगा मेरे लाडलो, इससे आपके बाल गीले हो जाएंगे। क्या इससे मेरे दोस्तों तुम्हारे जो बाल है ना वो गीले हो जाएंगे। गई भैंस पानी में, क्या गई भैंस पानी में।